गाइस क्या आपको पता है कि हमारे फ्री फायर में पहले ट्रेन चला करता था और एक समय में हमारे फ्री फायर में सबको अनलिमिटेड फ्री फायर का इंक्यूबेटर का ब्लूप्रिंट दिया गया था। तो ऐसा कब हुआ था, चलिए जानते हैं इस शॉर्ट्स वाले फैक्ट में, जिसमें आज मैं आपको फ्री फायर का टॉप 3 इंटरेस्टिंग सा फैक्ट बताने वाला हूं। फैक्ट नंबर 3, गाइस आप इस चीज का कभी गौर नहीं किए होंगे कि डेजर्ट ईगल हमारे गेम में सिर्फ क्लैश स्क्वाड में ही दिया जाता है, क्लैश स्क्वाड को छोड़ के किसी भी मोड में नहीं दिया जाता है। फैक्ट नंबर 2, गाइस क्या आपको पता है कि फ्री फायर में एक बार हमें अनलिमिटेड इंक्यूबेटर का ब्लूप्रिंट दिया गया था, तो लोग 4-4 हजार 5-5 हजार ब्लूप्रिंट इकट्ठा कर लिए थे और वो बाउंटी टोकन से एक्सचेंज करने पे मिलते थे, लेकिन बाद में गर्ना ने इसको वापस ले लिया। लेकिन एक समय हमें अनलिमिटेड ब्लूप्रिंट देखने को मिला था, जो कि एक ग्लिच था। फैक्ट नंबर 1, 2018 में हमारे फ्री फायर में ट्रेनिंग ग्राउंड पे ट्रेन हुआ करता था